दोस्तों आज देखो इस बिल्ली का पेट खराब हो गया। तभी पेंट में पॉटी निकल आया और बिल्ली बहुत दुख में पड़े गए। तभी स्कूल के बिल्लियां हंसने लगी बिल्ली के ऊपर। तभी बिल्ली डेस्क पर बैठकर देख रहा था, मेरे ऊपर सब लोग हंस रहे हैं। तभी बिल्ली रोते रोते दौड़ के जा रहा है, बाथरूम में रो रहा है। तभी बिल्ली की दोस्त आई और उसने बोला, चुप हो जो बिल्ली राजा, मैं तुम्हारा पेंट साफ कर देता हूँ। और पुरुष से बिल्ली रानी धीरे धीरे साफ कर रही है। और दोस्तों वीडियो देखने से पहले और बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। साफ हो गया। तभी दोनों लोग छुट्टी होने पर घर की तरफ जा रहे हैं और जो लोग मजाक बना रहे थे देखते टैंक हो गए। दोस्तों आपके साथ कभी हुआ होगा, आपका फोटी निकल आया होगा।